वेलकम टू माय चैनल गाइस। तो यार मैं आज आपको बताऊंगा कैसे आप अपने PUBG PC लाइट या किसी भी गेम का रोबोटिक साउंड प्रॉब्लम या ग्लिच को सही कर सकते हो, वो भी बहुत ही आसानी से। तो यार मैं ऐसी वीडियो लगातार अपलोड करता रहता हूँ। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जाओ यार सब्सक्राइब कर दो। तो आओ यार वीडियो को शुरू करते हैं। तो यार आप जो भी स्ट्रीम सॉफ्टवेयर यूज करते हो उसे ओपन कर लेना है। सो मैं अभी OBS स्टूडियो को ओपन कर लेता हूँ। तो यार यहाँ पर आपको डेस्कटॉप ऑडियो पे राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज पे जाना है। उसके बाद डिफॉल्ट सेलेक्ट करके ओके कर देना है। फिर आपको नीचे वाले ऑप्शन पे राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज पे जाना है। तो यार यहाँ पर आप जो भी माइक्रोफोन यूज करते हो उसे सिलेक्ट करके ओके कर देना है। तो यार अभी आपको जाना है साउंड सेटिंग पे। यहाँ पर आपको साउंड कंट्रोल पैनल ऑप्शन दिखाई देगा। तो यार स्पीकर पे राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज पे जाना है। यहाँ पर आपको इनहांसमेंट ऑप्शन पे जाना है और डिसेबल ऑल साउंड इफेक्ट पे क्लिक करके ओके पे क्लिक कर देना है। फिर जाना है रिकॉर्डिंग ऑप्शन पे। यहाँ पर राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज पे जाना है। उसके बाद लिसन ऑप्शन पे क्लिक करें। यहाँ पर अगर टिक मार्क है उसे अनटिक करें। यहाँ पर आपको 50% कर देना होगा। उसके बाद आपको जाना है इनहांसमेंट ऑप्शन पे। यहाँ पर डिसेबल ऑल साउंड इफेक्ट पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको जाना है कम्युनिकेशन मोड पे। यहाँ पर आपको 50% कर देना है। उसके बाद अप्लाई पे क्लिक करें। तो यार क्या आपका प्रॉब्लम फिक्स हो गया है? नीचे कमेंट करके जरूर बताना। मिलते हैं अगले वीडियो पे, तब तक के लिए गुड बाय।